तो हेलो दोस्तों, LK इलेक्ट्रॉनिक शॉप में आपका स्वागत है। तो देखिए मेरे पास ये CP प्लस का कैमरा है। तो CP प्लस का जो ऊपर से छत पर से ये गिर चुका था, तो इसका जो वायर था वो लीड खुल चुका था। जो इसका साउंड वॉइस जो आ रहा था वो वॉइस आना बंद हो चुका था। तो इसका लीड हम लगा दिए हैं। तो उसके बाद हम देखिए इसको सेटिंग करके दिखा रहे हैं आपको। तो देखिए इसको हम सेटिंग कर लिए। तो देखिए सेटिंग करने के बाद देखिए ये मूविंग भी करना बहुत बढ़िया से मूविंग कर रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो इसी तरह का हमारे वीडियो देखने के लिए हमारे LK इलेक्ट्रॉनिक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह का हम रिपेयरिंग का नॉलेजमेंट वीडियो को लेके आते रहेंगे चैनल पे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं। जय हिंद।